फिर से अस्सलाम वालेकुम। मैं जावेद खान कानपुर का रहने वाला हूँ और मैं आपको एक छोटी सी चीज़ सिखाने वाला हूँ। ये ट्रैक्टर टाली खड़ी है और मैं इसको अभी आपके सामने मैं उठाऊँगा, कस के बोलो। उठा के लेके जाऊँगा काफ़ी दूर तक। और ये टाली अभी आपके सामने, ये टाली का वजन, इसमें लड़के जितने खड़े हैं ये सब टाली पे बैठेंगे। सब लड़के ये सब टाली पे बैठ के अभी मैं टाली को खींचूँगा और खींच के मैं काफ़ी दूर लेके जाऊँगा। और सभी भाइयों से, सभी दोस्तों से दुआ करता हूँ भाई इस टाली को मैं खींच के दिखलाएं मेरी ताकत पे। आप लोग दुआ करिएगा मेरे हक में। तो देखिए मेरी ये टाली अब खींचने जा रहा हूँ मैं। रोको तो एक मिनट। अब देखिए भाई, अब ये मैं टाली लेके जा रहा हूँ। ये भाई इधर आओ। हाय, हाँ हुआ। मेरा थोड़ा सा हाथ इसमें बटवाओ। अबे अभी तो बहुत लंबी लंबी करे थे, हमें उठाएंगे। मैं कानपुर का रहने वाला जावेद मेरा नाम है और तुम उठा ही नहीं पा रहे हो। अबे भैया तुम्ही ने तो कहा था हम साथ हैं तुम्हारे। तो साथ है जिसका मतलब ये थोड़ी नहीं। तुमने कहा जावेद मैं कानपुर का, मैं उठाने जा रहा हूँ, तो अब उठाओ ना। तुम मेरे साथ हो। हम साथ ये दोनों लोग उठेगी अभी टाली। अबे हटो, मैं गोंडा का रहने वाला, अकेले उठा के दिखलाऊंगा। क्या बात कर रहे हो यार? उठा के दिखाओ फिर। हाँ हटो तुम, उठाओ। एक साइड में खड़े हो जाओ। हाँ तुम लोग उठाओ। हाँ उठाओ। ये एक मिनट। हाँ बताओ। यार हल्ला मत बजाइए। हाँ। याली मदद। रुको रहो। हाँ कहाँ अबे हो? इतना उठ गया था बे। पीछे देखो। नहीं नहीं रुको रहो अभी। ए इतना उठ गया था। अब उठाएंगे देखो। पीछे टुट्टी निकल आई तुम्हारे। भाई बजे ना मुझको। रुको। हाँ बताओ। उठा रहे हैं, रुको उठा रहे हैं। अबे उठा, तुमने देखा नहीं? अबे तुम हमसे हाथ मिलाओ अभी के अबे टाली में छोड़ो, खींच के दिखाऊंगा। अभी उठ गया था यार, 1 फुट उठा था। तुम कहाँ देख रहे थे? तुम यहाँ देखो, 1 फुट उठा था। हाँ दिखाओ। रुको, जल्दी आओ। उठा, देखा? उठ गया। अबे ये क्या उठ रहा? अबे अभी हम तान के दिखाएंगे। हाँ तान के दिखलाओ। तान के अच्छा दिखाओ। दोनों लोग एक टाइम ताकत होती है। हाँ हटो तुम लोग उठाएंगे कानपुर के हैं। कहाँ के? तो गोंडा के। मैं हूँ बंगाली। देखो मैं उठा के दिखलाता हूँ। पकड़ो। हाँ ना पकड़ लिया। पकड़ ले। बोलो। रुको, हाँ उठाओ। क्या हो गया? सवार करो, उठा रहे हैं। ये देखिए हमारे मंगरू भाई आ गए हैं। आओ उठाइए। उठा दे। उठाओ। चलो पीछे जाओ जैसा। पीछे जाओ। जाओ भाई सब लोग पीछे जाओ। दिमाग से उठता है। जाओ। देखो, दिमाग से हाँ दिमाग से उठे। पीछे जाओ पीछे। बच्चे पीछे सब पीछे। सब पीछे। चलो पीछे जाओ। हाँ, पीछे जाओ। हाँ उठाओ। उठा दे बेटा। मैं किंग स्टार 09 यूट्यूबर। आप लोग सब्सक्राइब माई चैनल।